की हालचाल, वेलकम टू डे 3। सुबह हो चुकी है, बाहर का व्यू देखो जरा। सो आई शोड यू द रूम yesterday it was all neat and clean। अभी देखो थोड़ा सा उठे हैं हम लोग सुबह के 8:30 बजे, तो obviously थोड़ा सा तो गंदा होगा। All the stuff is spread across the room, as you can expect with riders staying in a room। ये बाहर का एक एरिया, यहाँ पे भी राइडिंग गियर फैलाई हुई है और यहाँ पे भी सारा चाय वगैरह पी थी। ये वाला व्यू है ना जो ये अगर आप राइड करते हो आपको मज़ा आएगा इस व्यू को देखने में कि क्या फीलिंग है ये। जस्ट बाहर निकलो, कैंप के बाहर बाइक्स खड़ी हैं, सामने देखो डुकाटी खड़ी है वहाँ पे, यहाँ पे निंजा 1000 खड़ी है और उसके पीछे, पेड़ के पीछे, इफ़ यू कैन सी समवेयर देयर इज़ द टाइगर 800। सो ऑल सेट, अब जा रहे हैं लोंगे वाला। Ducati with a wood. इस जगह भी लाते हैं लोग शाम में, डेजर्ट सफारी के नाम पे कैमल को इधर लेके जाते हैं लेफ्ट वगैरह में। और क्या, ध्यान से चला रहा अंकल, रेत वेत खोने में थोड़ी। थोड़ा मुंडा ही बजता पिया, पूरे प्रॉपर सैंड ड्यून्स हैं लेफ्ट में देख लो। ये घर का कलर भी बिल्कुल इन्होंने पेस्टल कलर करा हुआ है, सैंड से मैच करता हुआ, जिससे दीज हाउसेज मिक्स इनटू द ओवरऑल सीनरी ऑफ द लैंडस्केप, बिकॉज दिस इज एन एरिया विच इज क्लोज टू द बॉर्डर। रास्ता देखो पूरा ऐसा रास्ता है, 80 पे सेट करा हुआ है, ज़रा तेज चला नहीं सकते। ये ऊपर नीचे बम्प, थोड़ी देर डुकाटी चलाएं। सो बारी आ गई है डुकाटी मल्टीस्ट्राडा 950 ट्राई करने की, लेट अस गो। स्पोर्ट मोड, ओके, दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट आई विल बी राइडिंग इट ऑन वाइड ओपन रोड्स, लेट्स सी हाउ इट गोज इन द स्पोर्ट्स मोड। वाह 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 वाह, this is a totally different experience from the tiger I mean doesn't have this, oh, this surge of torque, oh. This is in sports mode, so I'll have to play a little bit because the throttle response will be pretty aggressive, and as aggressive it can get. Yeah, oh man, windscreen and ride for hours. There is no wind buffeting at all. There is some amount of vibration as well, but that you expect from a twin, from an L twin. Wow, look at the these roads are just praying to be creamed upon with these big bad machines. Oh, what a grunt, man. What a place to do a first ride impression of the Ducati Multistrada 950. 150, 170, 180, man. Woo! This is a locust attack. Hide behind him. I don't know what sort of insects these were. These were pretty big insects, this big. Seemed like locusts. And they were hitting the windscreen. Oh, grunt, man. I didn't know a Ducati would sound and feel this great.
comparing it to a versus, then to a tiger and this one as well. So this one has a little hardish feel to it, maybe because of the fact that it is a little more aggressive in riding. And right now, riding this 950cc engine, I'm not feeling too much heat as well. Of course, we are in December, but it's Rajasthan as well. These gates crossing, so the heat is not too much. I think it's at the same level as the Tiger. And this thing is laden with electronics, super laden. Here we are at this patch of road. Let's do a stop here. Let's put this in Enduro. You can see all these modes there: Sport, Touring, Urban, Enduro. So now we are in Enduro. Let's go. I think the ABS will be switched off, and what better way to do this? Just stand up and deliver, as they say in cricket. Here also you need to just stand up and deliver. I am going like this from the side. And see this. Wow. Second gear. In the third now, the gear shifts are pretty good as well. Very clicky gears. The feel is just about right. Of course, the off-road capability is a little limited with the 19-inch front if we compare it to the 21-inch on the Tiger, but then I think it will do 99% of things that you would want to do, and most of us aspire to do from an off-road standpoint. That's why the 19-inch is a standard on the BMW 1200 as well, which is a big daddy. And I can't tell you how light this motorcycle feels. The weight management is excellent. Feels a lot lighter than the Tiger. The only thing that I'm missing after coming from a Tiger to this one is the refineness in the engine. So that's a subjective topic, I must say. You need to have your preferences right. Some people want that L-twin grunt, that little vibration and character, while we call it as vibration. Some people like to term it as the character of the engine. Let's go back to Sport, and yes, we are in Sport, and let me just give you a walk around of the machine now. Isn't it just a beautiful machine to look at? Aesthetics wise, I mean, there is no comparison of Ducati with anything out on the planet. Italians definitely know how to make a motorcycle talk and appeal to your soul, and that's what it is doing. The exhaust is made thinner. You see this thin profile? That is just because of the fact that you get space to mount your panniers and it doesn't interfere with the capacity. And that rear light, the rear tail light, I mean, look at the quality. It looks like something that has been taken off a Volvo and put here. And these Brembo brake calipers have just killed it. I mean, superb. You saw the bite and the suspension travel. I can't tell you, I'm not talking about figures here, but this is one hell of a machine. That sound, I'm in fourth and 120 right now. This thing is freaking amazing. You want to hear it again? Let's go. Look at the speedometer, man. Fifth gear. You think I'm crazy making all those noises? But no, ride a Multistrada and you'll get the feel. You will experience the same thrill that I am experiencing right now. And I am somebody who has a tourer mentality. I mean, I want to go long distances. Speeds don't excite me, but this thing has, I think, tickled my racer DNA. Ah, that was pretty heartbreaking, I'm telling you. I wouldn't have braked that well on the Tiger. Definitely, I mean, we need to go a little slow to maintain some sort of traction here. I'm in the wrong mode. Go slow. And see this, I'm talking about this maneuverability. I mean, the 19-inch front wheel feels like it is out of heaven in terms of handling. 21 was totally dead, and that's what people used to say. Although I have been riding the Tiger for, I think, over a month now.
And I have actually forgotten the feel of the 17 and 19 inches. So that is what I get. See this. और क्या बताऊँ यार इस बाइक के बारे में क्या बताऊँ आपको जस्ट लेट मी नो व्हाट यू वांट टू नो आई हैव कवर्ड द ब्रेकिंग एस्पेक्ट एक्सेलेंट विंड प्रोटेक्शन सुप्रीम दिस थिंग डजंट नीड एनी आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज आई एम लुकिंग टू बाय अ ह्यूज विंडस्क्रीन ऑन माय टाइगर एंड पॉसिबली पुट एन एडाप्टर ऑन टॉप ऑफ दैट एज वेल जस्ट दैट्स द स्टेट ऑफ अफेयर्स ऑन द टाइगर राइट नाउ आई थिंक दिस इज नॉट द राइट टाइम टू टॉक अबाउट हीट आई विल नीड टू राइड इट सम टाइम इन जून जुलाई in Delhi and then I'll be able to tell you but definitely it will heat up two big engines 475 each yeah so they will definitely heat up that comes with a powerful motorcycle that's a part and parcel of the deal that you get smoothness I would say it is a little down compared to the Triumph Tiger which has a triple cylinder engine I can see some sort of characteristics which are similar to the Versys here why because I am riding in the fifth gear right now at 77 there is some amount of jerkiness in the ride right now because I am not riding at an optimal speed so the tractability could have been a little better but that's how the case is with twin motors so I mean these are actually not negatives but it is I would term it more as the character of the motorcycle rather than nitpicking and terming them as negatives As we all know, a perfect motorcycle doesn't exist. So each one has its own pros and cons. So you need to pick one which aligns best with your taste. If you want this raw, brute power feel with an ability to keep you entertained, then buy a Multistrada. Seriously, man, great value for money. 13 lakhs on road is a deal that these guys got. So it's a steal. I mean. Comparing it to a Tiger XRX, you should buy it. No questions asked. If you are going for an XCX, you want an off-road spoke version, then there is some sort of a discussion here. But XRX versus Multistrada 950, no comparison. Take it hands down. नहीं फंस रही है थोड़ी थोड़ी ऐसे रखना पड़ेगा चल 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 भाई बहुत भारी है भाई पापा उधर तो बस स्टैंड स्टैंड लगाना अंकल स्टैंड वो जो हाँ हाँ स्टैंड नहीं लगेगा अभी और आएगी ब्रेक बस बस बाय गिर गई भाई गिर गई आओ नहीं रोक ली भाई ने आ रहे हैं ओ भाई ऐसी आवाज है निको भाई पता नहीं क्या हो गया ओ हो बिना स्टैंड के खड़ी है निंजा 1000 देख लो वाह रेत वाला स्टैंड ओबे कितनी ज्यादा तो नहीं ढसी है फिर भी खसी खड़ी हुई है अच्छा पैडॉक लग गया मतलब बढ़िया भाई तो काफी रेत आ गए यार इधर बहुत बड़ी बड़ी टिड्डियां यार हेलमेट में तेरे को टिड्डी लग जाए तो चार दिन नहीं सोएगा उसके बाद पहले तो देखो एंटी डिप्रेशन गोलियां खिलानी पड़ेगी टिड्डी दल बाइक गर्दन वर्दन दबोच लो अपनी पूरी नीचे झुक जाओ पूरा बाइक के फुल टक इन ओहो टिड्डी अटैक लगा हेलमेट पे भाई बन रहा है वीडियो हेलमेट पे लगा ओ फक अबे ये सारी टीडियां थी सारी कहां से मरी है पूरी रोड में बिछी पड़ी है अबे बहुत सारी आ गए भाई लोंगे वाला आ गए टीडी अटैक से बच के
भाई टिड्डी चेक करनी पड़ेगी उतर के, भारत का आखिरी कैफे। एंड आफ्टर दैट लोकस अटैक वी जस्ट मैनेज टू स्क्रेप थ्रू। दो चार लोकस तो हमारे राइडिंग पैंट में भी जाने लगे थे, वो थोड़ा सा बच गया, बट ठीक है पहुँच गए। 3 घंटे लग गए, ऑल दो 125 किलोमीटर्स था सम सैंड ड्यून से, बट इट टुक अस अराउंड 3-3.5 hours जस्ट बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट वी वर टेकिंग अ लॉट ऑफ ब्रेक्स, लॉट ऑफ टाइम टेकिंग फोटोग्राफ्स, ड्रोन शॉट्स एंड मल्टीपल थिंग्स। एक दो बार जगह तो रास्ता भी भूल गए थे। सो वही है, थोड़ा इन्जॉय करते हुए आए तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा। पीछे वहाँ पे लोंगेवाला युद्ध स्थल है, वहाँ जाना है हमने, और वहीं पे उधर कुछ वो म्यूज़ियम भी है और एक ऑडियो विजुअल थिएटर भी, वहाँ पे एक मूवी दिखाते हैं, तो वो मैंने पिछली बार देखी हुई, आई एम नॉट श्योर इस बार देखेंगे कि नहीं, बट वहीं पे कुछ खाने का है, वहाँ पे कुछ समोसा चाट और छोले भटूरे खाते हैं। इधर टैंक वैंक भी दिख ही रहा होगा आप लोगों को, पाकिस्तानी टैंक, और हमने आगे से लेफ्ट जाके वहाँ पे कुछ खाने के लिए ऑर्डर किया। तो यहाँ आओ तो पेट भर के आओ, आई थिंक 3 घंटे तो वैसे लग जाते हैं, बट कुछ साथ में लेकर आओ तो बेटर है, अदरवाइज कुछ खास खाना है नहीं यहाँ पे। बताओ कैसी लगी रोड? रोड हैव बीन एक्सट्रीमली गुड, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, और जैसे लोंगेवाल तो आते आते तो और भी मजा आ गया। हाँ, और क्या रोड्स थी, क्या फन थी ड्राइव में, बिल्कुल ऐसी वाली रोड्स थी जैसे मतलब जैसे सामने सनसेट दिख जाए, बिल्कुल, और बिल्कुल स्ट्रेट चलते लॉन्ग नेवर एंडिंग रोड्स, नेवर एंडिंग। आई थिंक हम लोग एक दो स्ट्रेचेस पे अराउंड 3-3.5 किलोमीटर भी दूर होंगे, ऐसा लग रहा था कि दूर दूर का दिख रहा है, सुमित कहाँ जा रहा है, और अमेजिंग था। और लास्ट रोड्स टू इंफिनिटी, इंफिनिटी एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और वो जो लास्ट में जो लोकस्ट अटैक, टिड्डी अटैक हुआ, टिड्डी अटैक तो जबरदस्त था भाई। अभी भी चल रहा है ऊपर, और वो क्या चल रही है तो हम फिर ब्लेम कर सकते हैं कि पाकिस्तान ने टिड्डी दल भेज दिया। एक तो पेंट में घुसने वाली थी पर बच गए, डिस्गस्टिंग है, बट एटलीस्ट दे वर नॉट हार्मफुल। रोड पे कितनी ज्यादा बिखरी हुई थी, ऐसा लग रहा था जैसे क्या है, अरे लगा था लाशें बिछ हुई है, पर वो जब बाइक आती तो ऐसे उड़ का पूरा झुंड का झुंड अटैक कर देता था। आपकी स्क्रीन पे लगी जबरदस्त, बच बच के एक साइड पे था, विंडशील्ड ने तो प्रोटेक्ट किया मुझे, आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट विंडशील्ड। यहाँ पे हम रुके, हमने कुछ खाया पिया, खाना पीना कुछ खास खाना मिला नहीं, मेजरली मैगी से ही पेट भरा, और वी आर ऑल सेट। चलो स्लो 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 अंकल, स्लो, बिल्कुल स्लो। भाई लेफ्ट की खाई देखो यार, रेतीली खाई भाई, नीचे जैसे लग रहा है कि लेटा जा रहे थे मैं। फिर आना है अंकल, ये बहुत गंदा स्ट्रेच है, थोड़ा सा कंट्रोल्ड स्पीड बिल्कुल। क्या निकलो यहाँ से, लो जी अंकल पानी, मजा आया। हाँ नॉबीज लगा के आएंगे अगली बार, मजा आ जाएगा। तनोट माता मंदिर आ चुके हैं सामने, बिल्कुल माता जी निकाल रही आपको रेते पहाड़ पर। बाबाए वो देखो सनसेट। मौसम की राइड के ना सपने आने पूरे साल, ऐसे वाली राइड करी थी। इंटरकॉम पे बकर चल रही है। फोर्ट रजवाड़ा, आर्किटेक्चर वाइज तो सही लग रहा है होटल। ओहो हो वाओ, देखें भाई कैसा है। ओके नमस्ते, सही लग रहा है।
ऐसा आई थिंक होटल बनता है रेस्ट करने के लिए इतनी ज़्यादा हार्ड राइडिंग के बाद. सो ये आ गया हमारा होटल और देखें कैसा है इधर का रूम. ओहो 3-1-1 आ जाएगा नहाने का मज़ा असली में. आज जो मज़ा आया है रात को राइड करने में वो भी कनेक्टेड वो ऑसम था बहुत ज़्यादा, क्योंकि हम तीनों लोग लाइन में चल रहे थे रात में. आगे विजिबिलिटी का जो इशू आता है हाई बीम्स के कारण वो बहुत अच्छी तरह अवॉइड हो रहा था बिकॉज हम तीनों सीना पे कनेक्टेड थे और एक दूसरे को डायरेक्शन दे रहे थे कि आगे नेक्स्ट क्या आने वाला है. हमारे पास सिर्फ एक लेन थी चलने के लिए, वहाँ से सामने से दूसरी लेन में ट्रैफिक आ रहा था, जस्ट टू लेन्स विदाउट एनी डिवाइडर एंड वी वर राइडिंग हार्ड एट अबाउट 120-125. अब सो अभी नीचे जाकर डिनर करेंगे और थोड़ा रेस्ट करेंगे क्योंकि कल फिर आई थिंक जोधपुर के लिए निकलना है और फिर वहाँ से दिल्ली जाएंगे. अंकल अकेले बैठे हैं यहाँ पे, क्या कर रहे हो अंकल आप ये अकेले अकेले बैठ के क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हो आप ये अकेले अकेले बैठ के? चिकन टिक्का मंगवाया है? चिकन टिक्का? हाँ ओके. नहीं चिकन टिक्का लाओ.